हेलो गाइस, तो क्रांगपुरी वाटरफॉल का मैं अभी स्विमिंग कर रहा था, बहुत देर स्विमिंग की है। और ये देखिए परफेक्टली जो है घिस गया हूँ, तो बहुत दिक्कत हो सकती है। और अभी मैं यहाँ से एक झप मारूंगा पानी के अंदर, क्योंकि देखना चाहता हूँ पानी की गहराई कितनी है।